तो दोस्तों ये है मेरी प्यारी सी एक हमिंग बर्ड जो गई है हमेशा के लिए सो। अब इसको मैं ले जा रहा हूँ दफनाने के लिए। तो सबसे पहले मैंने खोदा है गड्ढा, गड्ढे के अंदर इसे आराम से डाल दिया है। इसके बाद इसके ऊपर डाली है मैंने मिट्टी और इसे किया है दफना। फिर 1 महीने बाद मैंने इसको दोबारा से खोल के देखा कि भाई चल क्या रहा है अंदर। तो खोलने के बाद पहले मुझे समझ में नहीं आया कि क्या ये मेरी वही हमिंग बर्ड है। आप भी जरूर ध्यान से देखिए। इसको मैं देख रहा हूँ, इसकी चोंच और पाँव दिख रहे हैं बस। फिर मैंने इसको थोड़ा सा जूम करके और अच्छी तरीके से आप लोगों को दिखाया। तो ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए